क्या आपको पता है गूगल मैप्स में जो आवाज आपको रास्ता बताती है वो एक वॉइस असिस्टेंट की होती है जिसे टेक्स्ट टू स्पीच टेक्नोलॉजी से बनाया गया है। अंग्रेजी में जो आवाज आती है वह अधिकतर देशों में एक महिला की होती है जिसे कैरन जैकब्सन नाम की ऑस्ट्रेलियन वॉइस आर्टिस्ट ने रिकॉर्ड किया था। हालांकि अब गूगल अलग अलग भाषाओं और क्षेत्रों के लिए कई तरह की सिंथेटिक कृत्रिम आवाजें इस्तेमाल करता है जो एआई से जनरेट होती हैं। अगर आप हिंदी में दिशा निर्देश सुनते हैं तो वो आवाज एक भारतीय महिला की होती है जिसे गूगल ने खास तौर पर हिंदी भाषा के लिए तैयार किया है। ये आवाज भी ज्यादातर एआई द्वारा जनरेट की गई होती है, ना कि किसी एक खास व्यक्ति की रिकॉर्डिंग।